बंधन अनकबार। हाथ जोड़ के सचमुच हाजिर हो के कहो, पिता जी मैं थां थां ते डोल जाना, मेरी सुरत छिन छिन विच डोलदी है, मैं अनंत बंदना करके ये चीज मंगदा। डंडौत बंधन अनकबार, सर्वकला समरथ डोलन ते राखो प्रभु, पावतरला डोलन ते डोलन ते राखो प्रभु। नानक दे कर हथ काम क्रोध अर लोभ मोह, विनस जाए अहमेव, नानक प्रभ शरणागति कर प्रसाद, गुरुदेव बिनस जाए अहमेव, कर प्रसाद गुरुदेव बिनस जाए अहमेव। अगम अगोचर सच साहेब मेरा, नानक बोले बुलाया तेरा, नानक बोले बुलाया तेरा। वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह। गज बज के आखो जी, वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह। गुर वड भागी पाया ऐसा, गुर वड भागी पाया, गुर वड गुरवड भागी पाया ऐसा, गुरवड भागी पाया, गुरवड भूले मार्ग जिने बताया, भूले मार्ग जिने बताया, भूले गुरवड भागी पाया ऐसा, गुरवड भागी पाया, गुरवड अज भाई साहबाना ने जेड़े अमृत वचन पढ़े ने, तुसी जेड़े जेड़े इत्थे सी उन्हां सुनिया हो, आउंदिआं नूं पहलों शब्द पढ़दे सी, मोहे ना पसारो आख्या जी, कदी आख्या जी, कदी रोगे रुल जाऊंगा सतगुरु जे तू मैनू भुल गया, ते नहीं पता लगा जे मैं भुलूंगा ते चेते हो जाऊ। मोहे ना अर्थ की बनता है, तुसी ना मैनू भुल्यो, अपनी सुरत चो किते मैनू कढ ना दिओ। पता लगा पुतो है, अपनी सुरत चो किते मैनू मैं जान तेरा ही ते मैं सेवक हाँ, मैं ते किसे कबर दा सेवक नहीं, मैं तो किसी पीर शीर का सेवक नहीं। सेवक भी ये बड़े बड़े भाग ने, कोई कवे मैं जन तेरा। दूसरा शब्द भाई साहब ने पढ़िया, हमरी गणत अपना, इदा थोड़ा जा चीर फाड़ा अपना होर करना है। आखो वाहेगुरु, असी सोचते हैं भी इस शब्द विच सुनी ध्यान, असी अरदास कर रहे हैं भी साड़ी गिनती ना करो, इतना ही है शब्द, इतना ही। मेरा वीर दसो, इतना ही अरदास वाचक शब्द है,
ਤੁਸੀਂ ਫੁਕੜ ਨਹੀਂ ਰਹੇ। ਇਹ ਅਰਦਾਸ ਵਾਚਕ ਬਚਨ ਆ ਵੀ ਹਮਰੀ ਗਣਤ ਨਾ ਗਣੀਆਂ ਗਾਈ, ਮਹਾਰਾਜ ਸਾਡੀ ਕੋਈ ਗਿਣਤੀ ਨਾ ਕਰਿਓ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਅਰਥ ਦਾ। ਵੇਖੋ ਸਾਰੇ ਜਣੇ ਪਹਿਲੋਂ ਸੁਣ ਲਓ ਅਤੇ ਫਿਰ ਮੈਨੂੰ ਹੱਥ ਖੜਾ ਕਰਕੇ ਦੱਸ ਲਓ ਵੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਹੈ ਸ਼ਬਦ। ਅਸੀਂ ਭਾਵਨਾ ਇਹ ਬਣਾ ਕੇ ਸ਼ਬਦ ਪੜ੍ਹਦੇ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਹੈ ਜੀ? ਨਹੀਂ, ਇਹਦਾ ਅਰਥ ਇਹ ਹੈ ਮੇਰਾ ਸਤਿਗੁਰੂ ਇੰਨਾ ਮਹਾਨ ਹੈ। ਬੀਬਾ ਕਿੱਧਰ ਪੁੱਤ, ਤੂੰ ਤਾਂ ਬੜੀ ਭਾਗਾਂ ਵਾਲੀ ਆ ਮੇਰੀ ਭੈਣ ਚਾਲ ਵਾਲੀ, ਤੁਸੀਂ ਕਿੱਧਰ ਵੇਖ ਰਹੇ ਹੋ? ਵੇਖੋ ਸਾਰੀ ਰਿਕਾਰਡਿੰਗ ਇੱਕ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਦੀ ਹੋ ਰਹੀ, ਤੁਹਾਡਾ ਟੀਵੀ ਵੀ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਸਾਡੀ ਵੀ ਹੋ ਰਹੀ, ਅਤੇ ਡਿਸਟਰਬ ਹੋਈਦਾ ਨਾ ਵੇਖੋ ਕਿਸੇ ਵੱਲ। ਅੱਜ ਤਾਂ ਸਰਕਾਰ ਵੇਖੋ ਪੰਜਾਂ ਦੇ ਰੂਪ 'ਚ ਵੀ ਖਲੋਤੀ, ਇਨ ਪੰਚਨਮ ਹੈ ਮੇਰੋ ਵਾਸਾ ਹੈ। ਅੱਜ ਕਿੱਧਰ ਵੇਂਦੇ ਹੋ ਫਿਰ? ਸਰਗੁਣ ਵੀ ਅਤੇ ਨਿਰਗੁਣ ਵੀ ਦੋਨੋਂ ਸਰੂਪ ਸਾਹਮਣੇ ਆ, ਆਖੋ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਇਹਦਾ ਅਰਥ ਇਹ ਨਹੀਂ, ਇਹਦਾ ਅਰਥ ਗੁਰੂ ਕੇ ਸਿੱਖੋ ਇਹ ਹੈ ਵੀ ਮੇਰਾ ਗੁਰੂ ਇੰਨਾ ਮਹਾਨ ਹੈ। ਹੁਣ ਵੇਖਿਓ ਅਰਥ ਬਦਲ ਦੇ, ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਕੁਝ, ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਟਰਨ ਕੱਟੂਗੀ ਸੁਰਤ ਤੁਹਾਡੀ। ਮੇਰਾ ਗੁਰੂ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਇੰਨਾ ਮਹਾਨ ਹੈ ਵੀ ਹਮਰੀ ਗਣਤ ਨਾ ਗਣੀਆਂ ਗਾਈ, ਉਹ ਗਿਣਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਬਦਲ ਗਿਆ ਅਰਥ ਕਿ ਨਹੀਂ? ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਕੁਛ? ਉਹ ਸਾਡੀ ਗਿਣਤੀ ਮਿਣਤੀ ਕਰਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ? ਆਪਣਾ ਬਿਰਦ, ਬਿਰਦ ਦੇ ਦੋ ਅਰਥ ਹੁੰਦੇ। ਬੱਬੇ ਨੂੰ ਸਿਆਰੀ ਲਾਰਾ ਧੱਦਾ ਹੋਵੇ, ਉਹ ਬਜ਼ੁਰਗ ਬੰਦੇ ਲਈ ਵਰਤੇ ਸ਼ਬਦ, ਬਜ਼ੁਰਗ ਲਈ ਇਹ ਬੰਦਾ ਬਿਰਦ ਆ। ਇੱਥੇ ਬੱਬੇ ਨੂੰ ਸਿਆਰੀ ਲਾਰਾ ਅਤੇ ਧੱਦਾ ਹੈ, ਇਹਦਾ ਅਰਥ ਹੈ ਸੁਭਾਅ। ਬੋਲੋ ਭਲਾ, ਉੱਚੀ ਬੋਲੋ, ਅਰਥ ਬਦਲਣਗੇ। ਵੇਖਿਓ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਨਵਾਂ ਸੂਰਜ ਚੜ੍ਹਦਾ ਅਰਥ, ਜੋ ਮੈਂ ਸਮਝ ਕੇ ਬੈਠੀ ਸਾਂ ਉਹ ਸੀ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਸੀ ਨਹੀਂ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ, ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਜੀ ਗੁਰਮੁਖੋ? ਤੈਨੂੰ ਭੁਪਿੰਦਰ ਸਿੰਘ, ਉਹ ਗੁਰੂ ਇੰਨਾ ਮਹਾਨ ਹੈ, ਰੱਬ ਇੰਨਾ ਮਹਾਨ ਹੈ, ਹਮਰੀ ਗਣਤ ਆਪਣਾ ਬਿਰਦ ਪਛਾਣ, ਆਪਣੇ ਸੁਭਾਅ ਨੂੰ ਉਹ ਚੇਤੇ ਰੱਖਦਾ ਹੈ ਵੀ ਬੱਚਾ ਭੁੱਲਣ ਵਾਲਾ ਹੈ ਅਤੇ ਪਿਓ ਬਖਸ਼ਣ ਵਾਲਾ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਅੱਖਰ ਇਹ ਵਰਤਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਸਤਿਗੁਰੂ ਅਸੀਂ ਬੜੇ ਪਾਪੀ ਹਾਂ, ਸਾਡਾ ਲੇਖਾ ਜੋਖਾ ਨਾ ਗਿਣਿਓ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸ਼ਬਦ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹਾਂ। ਸ਼ਬਦ ਦਾ ਭਾਵ ਕੀ ਆ? ਅੱਖ ਵਾਹਿਗੁਰੂ, ਉੱਚੀ ਬੋਲੋ। ਉਹ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਇੰਨਾ ਮਹਾਨ ਹੈ, ਜਾਪ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਿਤਾ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਅਫੂਅਲ ਗੁਨਾਹ ਹੈ। ਉੱਚੀ ਬੋਲੋ, ਇੱਥੋਂ ਚੁੱਕੋ, ਕਿਤੇ ਮੇਰੇ ਵਰਗਾ ਦੁੱਕੀ ਤੁੱਕੀ ਕਿਤੇ ਜੰਮੂ ਚ ਆਣ ਕੇ ਆਖੇ ਜਾਪ ਸਾਹਿਬ ਨਾਲ ਪੜ੍ਹਿਓ, ਕਿਤੇ ਲੱਗ ਨਾ ਜਾਇਓ ਕਿਸੇ ਦੇ ਆਖੇ। ਰੀੜ੍ਹ ਦੀ ਹੱਡੀ ਸਿੱਖ ਦੀ ਟੁੱਟਦੀ ਹੈ ਜਿੱਦਣ ਦਸਮ ਦੀ ਬਾਣੀ ਤੋਂ ਟੁੱਟਦਾ ਹੈ, ਇਹ ਖੜ੍ਹਾ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ, ਖੜ੍ਹਾ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ। ਫਿਰ ਰੀੜ੍ਹ ਦੀ ਹੱਡੀ ਟੁੱਟ ਗਈ, ਤੁਸੀਂ ਨਲਵੇ ਦੇ ਰੂਪ 'ਚ ਕੰਧਾਰ ਜਿੱਤਿਆ, ਜਿਹਨੂੰ ਅੱਜ ਤੱਕ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਜਿੱਤ ਸਕਿਆ, ਉਹ ਸ਼ਕਤੀ ਸੀ ਜਾਪ ਸਾਹਿਬ ਦੀ। ਹਰ ਵੇਲੇ ਚੇਤੇ ਰੱਖਦਾ ਸੀ ਨਵੋਂ ਸ਼ਸਤਰ ਪਾਣੇ, ਮੈਂ ਨਮਸਕਾਰ ਕਰਦਾ ਤੇਰੇ ਉਸ ਸਰੂਪ ਨੂੰ ਜਿੱਥੇ ਤੂੰ ਸ਼ਸਤਰਧਾਰੀ ਹੈ। ਆਪਣੇ ਬਾਪੂ ਨੂੰ ਯਾਦ ਕਰਦਾ ਸੀ, ਕੌਣ? ਹਰੀ ਸਿੰਘ। ਬੋਲੋ, ਨਮੋ ਅਸਤਰ ਮਾਣੇ, ਅਸਤਰ ਦਾ ਹੁੰਦਾ ਰਫਲ ਚਲਾਉਣੀ, ਬੰਦੂਕ ਚਲਾਉਣੀ, ਰਿਵਾਲਵਰ ਚਲਾਉਣਾ, ਇਹ ਅਸਤਰ ਨੇ। ਅਸਤਰ ਸ਼ਸਤਰ ਦੋ ਨਾਮ ਨੇ, ਅਗਨੀ ਸ਼ਸਤਰ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਅਸਤਰ, ਹੱਥ ਨਾਲ ਚਲਾਉਣ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਸ਼ਸਤਰ। ਆਖੋ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਇਸੇ ਨੇ ਉਹ ਅਗਨੀ ਦਿੱਤੀ ਸੀ ਜਿਹੜਾ ਲੱਖਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੜਦਾ ਤੇਗਾ ਵਾਹੁੰਦਾ ਵਾਹੁੰਦਾ ਕਹਿੰਦਾ ਸੀ ਨਮੋ ਚੁੱਧ ਚੁੱਧੇ, ਨਮੋ। ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਪੜ੍ਹਨੋਂ ਹਟ ਜਾਓਗੇ, ਸੱਚੇ ਮੁੱਚ ਕਿਸੇ ਮੱਠ ਦੇ ਫਕੀਰ ਬਣ ਕੇ ਰਹਿ ਜਾਓਗੇ, ਕਿਸੇ ਭੰਗਵਿਆਂ ਵਾਲਿਆਂ ਦੇ ਚੇਲੇ ਬਣ ਕੇ ਰਹਿ ਜਾਓਗੇ, ਜਾਪ ਸਾਹਿਬ ਨਾ ਛੱਡਣਾ, ਬਾਣੀ ਦਸਮ ਦੀ ਨਾ ਛੱਡਣੀ। ਆਖੋ ਵਾਹਿਗੁਰੂ।
अस कृपान खंडो खड़ग तुबक तबर अरती सैफ सरोई सही थी यही हमारे। मेरा बापू कहते अफुअल गुनाह है, चेता करो तो मेरिया बच्चिया भी बोलो अफुअल के शाहान, इहदा अर्थ है तू सारे दे सारे गुनाह माफ कर देना है। इहदा अर्थ यह ना लै लेना भी हुण गुनाह करी चलो माफ ते कर दे ही। नर अचेत उच्ची बोलो नर अचेत पापा तो डरिया कर। ओहदा एडा विशाल हिरदा है भी हमरी गणत पकड़ च आया कि नहीं भुपिंदर सिंह पकड़ च आ गया कि तू दस दे गिणदा नहीं। शाबाश जदो तुसी पढ़ते हो औखी घड़ी उत्थे भी बिंदी ना लायो बिंदी ना लाउनी औखी घड़ी ना देखण देई ये ना पढ़ना उत्थे भी अर्थ ही है। वो बापू एडा वड्डा है वो अपने सिख नूं औखी घड़ी वेखण देंदा ही नहीं। सानू यूट्यूब ते बनाता भी जे तुसी आ शब्द रोज पढ़ोगे तो तुहानू औखी घड़ी नहीं आऊगी। उत्थे फिर शब्द वरतांगे जे ये अपने वालों अरदास करांगे तो उत्थे पढ़ांगे देई हे वाहिगुरू सानू औखी घड़ी ना देखण देई देई बिंदी नहीं हैगी। वेखो जरा कि शब्द पढ़ के बिंदी नहीं हैगी उत्थे देई एडा महान आ वाहिगुरू जिन्हें उहदा पल्ला फड़िया उहनू औखी घड़ी वेखण देंदा ही नहीं। दोवां शब्दां दा अर्थ मिलदा है हमरी गणत ना गणिया इत्थे भी कहिंदे उह किसे दी गिणती मिटदी उत्थे उहदे विशालता मालक दी नूं कहिंदे ने उह कदी अपने सिख नूं औखी घड़ी अपना उत्थे भी बिरद आया अपना बिरद नहीं नहीं समाले समाले मैंने चेते रख की करदा वेखो जे ते एक भी शब्द समझ लग जाए ना मेरिया धियां नूं वीरां नूं गुरसिखां नूं ते मैं समझू मेरा आउणा सफल आ। आखो वाहिगुरू शब्द नूं पीण दी मैं चेहरे पढ़दा हर सिख दा हर भैण दा चेहरा पढ़दा भी उत्थे कोई फेस इंप्रैशन विच फर्क पिया है। जदों कोई गल समझ लगती है तो सचमुच ही फेस इंप्रैशन च कोई फर्क पैंदा है। एक अजीब जी खुशी चढ़दी है मेरी ये जिंदे मैं ते अज तक आई रट लाउंदी रही। आखो वाहिगुरू मैं ते यही कहिंदी रही भी मैं करन डई आ गुरु साहब नूं भी हमरी गणत ना ते उचारण भी इस तरह ही कर दे। चिट्टी जगह ते अज केसरी इन्नी फबरी आ पता लग गया मैं की कहा केसरी इन्नी सची मुची थोड़े दिन बाद ते चढ़ भी बसंत पैना है। आखो वाहिगुरू जदों चार छमेरे पीले पीले फुल खिड़जने ने नीले फुल वेखो गुरु गोबिंद सिंह साहब ने जड़े आपां नूं रंग बख्शे इन्हां दा को महत्व आ। चिट्टियां पग्गां दी जगह ते मैं नहीं कहिंदा पाबंदी नहीं घुलाउंदा तुहाडे रंग ते अपने चेहरे नूं पढ़ के वेख्यो जिदन केसरी बद्धी हुंदी आ रंग की है। आखो वाहिगुरू क्योंकि साडे निशान दा रंग उची बोलो ऐ जिथे सरगुण सरूप च महाराज पातशाह पंजां दे रूप च खलोते इन्हां ने चिट्टे चोले नहीं पाए। जे मेरे बापू दे रंग ये पसंद आउंदा है आखो वाहिगुरू मेरे बापू नूं पंजां दे रूप विच जदों मैं वेखदा अमृत तैयार करदा भी उत्थे भी पीले चोले ने ते जरूर मेरे मालक नूं ये रंग बहुत सोहना लगता है। नौजवानों तुसीं भी वस वध केसरी दस्तारे सजाया करो रंग कोई खंडन नहीं रंग सभे न रहने सारे न रहन दे मेरे चेहरे ते केड़ा सोहना लगता है। केसरी दमाले सजाओ गुरु दे जदों किसी बिल्डिंग दे उत्ते केसरी झुलदा है पकड़े हो किसी बिल्डिंग अनंत बिल्डिंगां ने अडानी बानी दी भी होगी जिन्हों लोकी वेखण जांदे हो। आखो वाहिगुरू ताजमहल भी होगा दिल्ली का लाल किला भी होगा महान क्यों नहीं सुनियो महान क्यों नहीं उत्थे सिख क्यों नहीं सिर नवाउंदा हाजर हो जी सोचे तो नहीं पै गए उत्थे सिख ताजमहल जाके
पहली गल तो साडा लेना ही नहीं मड़िया को कुछ उत्थे मड़ी है किसी की आखो वाहेगुरु। लाल किले भी कोई जाता है तो लाल किले सिर नहीं नवा, सिर उस बिल्डिंग के अगे नवा जिथे केसरी चुल रहा है। वो एक इंडीकेटर देता है ये मेरे गुरु का घर आ, ये मेरे तो सची मुची भी जदों किसी के सेहत केसरी दुमाला झुलता है तो सहन आता है ये मेरे गुरु का सिख आ, सहन आता सची मुची आता। हूँ वो दो शब्द फिर रिपीट करा ला, हमरी गणत न गणिया काई, वो मेरी धी को पता लग गया, दस सकते हो संगत को नहीं? फिर एक बार रिपीट करना पुत, सीख लो कोई गल नहीं, सीखनी तो आए इतने भी। वह वाहगुरु इन्ना महान है वो साड़ियाँ गिनतियाँ मिनतियाँ करता ही नहीं, जे करे तो लेखे कते उची बोलो ना, फिर तो असी नहीं छुट सकते। वह अफूअल गुनाह है, अफूअल गुनाह का मतलब हों सारे गुनाह माफ कर दिता है। आखो वाहगुरु सारे, छाती चो आखो महसूस करके कहो, जे कि गिनती कर लगे तो जिन्ने गुनाह ने ना खिन खिन भुलन हार, एक अख के फरके फरके असी योजना गलतियां करते हैं जिन्हें कभी माफ़ी ना मिले, फिर भी तो तुरे फिरते हैं। दीन दयाल दयानिध गुनाह वेखद, आखिर माफ किया तो रोटी दिती, तुहाडा नौकर एक दिन गलती कर दे तो तुसीं कहिंदे ना भाई चल छुट्टी तेरी, इन्हें कदी आख्या तुहानू भी तुसीं कृपाना पा के आ गुनाह करदे हो? आखो वाहिगुरु, तुसीं सिख हो के गुनाह करदे, मैं तुहानू रोटी नहीं देनी, कदी कहा? उहदा सवाए अफवल अफवल गुनाह दा अज तो चेते रख लियो, मतलब की है सारे गुनाह माफ करन वाला शाहान, शावां दा शाह वा ते सारे गुनाह माफ करन वाला है। हमरी गणत वो वाहगुरु दा सुभा इतना होगा भी वह साड़ी कोई गिनती मिनती करता। इहदा अर्थ ये जे मैं ते रसना तो कह रहा ना, मैं किसी को सुनिया, मगर तुसीं वेख्यो मेरा गुरु मेरी लाज रखूगा, टीका भी पढ़ के वेख्यो उत्थे भी यही है। जे तुसीं गुरु ग्रंथ साहिब महाराज का टीका भी पढ़ के वेखोगे ना, जिहड़ा साफ सही ने किया है ज्ञानी गुरबचन सोना जिन्हें जिन्हें ने किया है, वह यही कहणगे भी वह इन्ना महान आ वो साड़ी गिनती मिनती, मगर असी की अर्थ कर रहे हैं, असी की हिसाब नाल आओ भावना शब्द पढ़ रहे हैं। अज तो पढ़ना हमरी गणत इतना छाती चौड़ी करके, जे तुसी इतना पढ़ोगे जितना तुसी पढ़ते हो तो संदीप काल लई तुसी आज दी बने रहोगे। तुसी लोगों को क्या करो, मेरा गुरु ग्रंथ साहब इन्ना महान आ वो सिख दे औगण औगण को ना चितारदा, बोलो भला वो किसी दे औगण चितारदा मैं चेते ही नहीं रखता, मगर नाल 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 कसवटी लाउंदा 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 सिख नूं एक दिन कंचन दा रूप बना लैंदा, अपना रूप बना लैंदा, फिर सिख गुनाह करदा ही नहीं। जदों इन्ना सिख दे अंदर भाव पैदा हो जाता है भी मेरा गुरु इन्ना एक मिनट लई बख्शेंदे नहीं, पुतो पढ़ो एक मिनट लई बख्शंद नहीं, सद बख्शंद आलवेज 24 घंटे तू घड़ी घड़ी गुनाह करदा है तो फिर ते वो भाई सजना कदी अनंत जन्मां तो बाद भी तेनू माफी नहीं मिल सकती, वो सद बख्शंद सदा सदा मेहरबान वाहिगुरु परमेश्वर है, सदा बख्शंद है। इतना इस शब्द नू लैना है, अज का हुक्मनामा वेख लो फिर अज की वचन करा। आखो वाहेगुरु हर जियो, कृपा करो तुम प्यारे, अज का हुक्मनामा है हर जियो, सारे बोलो इधर इधर हाथ जोड़ के हर जियो। ये तीसरे पातशाह का वचन है सोठ राग में, पढ़े है ना सर, सर पता है बहुतिया ना पता होगा, चंगी तरह सुनो, इतना नहीं बहना पड़ना। हर जियो वेखो हुण अरदास कीती हरी अगे, कि
ते हरी अगे अरदास ए बोली आ कृपा करके मेनू वड्डा घर ना दई अकवैगुरु धियां नहीं मंगिया पुत नहीं मंगे कृपा जो कही है ना कृपा करो मेरे ते तो पिछे कोई डिमांड होंगी भाजी कृपा करके मेरा आ काम कर दो भाजी समझ रहे हो सचमुच जी अच्छा इत्थे की क्या है मेरे ते कृपा कर कई जुगां तो रुलदा होना हम दीन तुम जुग जुग दाते असी जन्मा तो गरीब ते तू जुगां तो दाता है मेरी गरीबी कढ़न नू सतगुर दाता मेल मिलाओ इस जन्म च मैनू बोलो मैनू इस जन्म च मैनू गुरु मिलाओ गुरु हर जीओ कृपा करो ते साडे वांगू ने कहा भी सानू एक गड्डी होर दे दो ना बाबा अमरदास की आत्मा रोई मैनू किसी ने मारिया है ताना भी मैं पी लिया नगुरे दे घरों पानी अख वाहेगुरु किहदे घरों एक बार बोलो लक्षदर नगुरे दे घरों पानी पी लिया प्रशादा छक लिया ते मेरा हो गया जन्म भ्रष्ट अख वाहेगुरु मैनू अज पता लगा है भी जिन्हें मेरे घरों पानी पीता है अख वाहेगुरु वो मैनू कह गया भी तू अजे नगुरा ही है ते नगुरा होना एडी लानत है तू अज मेरे ते तरस खा मैनू सतगुर दाता मैनू गुरु नाल मिला ते सची मुची फिर बहुती देर नहीं लगी अख वाहेगुरु बहुती सवेरे ही आप ही वड़ गया नौ दे विच अकाल पुरख आप ही नौ दे विच प्रवेश कर गया अगे जपजी साहब निकी निकी आवाज कर दी सी अज उची उची आवाज नाले दुध रिड़की जांदी ते नाले श्री बोलिया करो पुत जपजी साहब पढ़ी जांदी ए पै गई कन्नी चाचे सोहरे दे चाचे सोहरे दे अख वाहेगुरु ते इन्नी बाणी मिठी आ गुरु मिलन लगा है इन्नी बाणी मिठी पत्थर करी दी पत्थर नू मोम करी दी सुन सुन के सुन सुन जीवा जीवन मिलता गया इधरों जो बाणी सुनी ते कमाल दी कहानी नौवां ते सौरे नू मत्था टेक दिया सुनो जी ध्यान ना सुन रहे हो ना नौवां ते बोलो नमस्कार कर दिया भी वडेरा है अज किसी सहरे का कड़ टुट गया मर्यादा सारी दी सारी जो संसारक सी चूरो चूर हो गई नौ दुध रड़के उठी ते सहरा उहदे पैरां ते डिग पिया वाह मेरी ये धीए किहड़ा कलाम पढ़िया ई अजे तक कन्नी बाणी नहीं सी पई किहदे बाबे अमरदास दे अजे गुरु नहीं बाबा है अख वाहेगुरु कन्ना च बाणी नहीं सी पई साढ़े भी कई अभागे परिवार ने जिन्हां दे विच बाणी दा किसे नूं पता ही नहीं अजे भी ये सिख जे जिन्हां नूं कहा सी आवो सिख सतगुरु के प्यारे हो कई परिवार इस तरह के अजे भी सिख पंथ में है जिन्हां दे घर ना कोई जपजी पढ़ता है ना कोई जाप पढ़ता है ना कोई सवैये पढ़ता है ना कोई सतगुरु की अमृत बाणी का दर्शन करता है ना पुत कर बैठ जाता हूं पैरां ते डिग पिया सहुरा धी सी गुरु अंगद देव साहब की तमीज की मालक उन्हें कहा ओ हो बापू जी आ मर्यादा तोड़ती जे ते बापू ने आख्या धीए जिदन प्रेम का रंग चढ़ता ना उदन मर्यादा कित्थे चेते रहिंदी मर्यादा कित्थे चेते रहिंदी जदों कोई प्रेम के रंग विच रंगिया जाए कोई मर्यादा नहीं चेते रही मैं ते तैनू थोड़ा मत्था टेकिया जिहड़ी तू मेरी नौ है मैं ते उस नू मत्था टेकिया जो तू पढ़ती से अख वाहेगुरु जो तू उची बोलो मैं सत्कार तेरा नहीं किया बाणी का किया केदी बाणी है सौरा पुछता अख वाहेगुरु ते धी राणी ने आख्या ये तुहाडे कुड़मां दे बोल ने
बाबे नानक दे बोल ने ते ऐस वेले उस गद्दी दे वारस तुहाडा कुड़म है गुरु अंगद देव साहब जी, छेती कर उठ चल मिलन चलीए उनू, ध्यान दियो जी चल किनू जिदे बोल इन्ने मिठे ने ओदे दीदार कीतिया किन्नी ठंड पऊ, इस तरह बैठो थले थले सिर ना करो, ओदे दीदार कीतिया किन्नी ठंड पऊगी, प्रभ पेखत जीवा ठंडी थीवा, इस तरह लिखे प्रभ बोलिया करो बाणी रसना ते आऊगी ते सची मुची अमृत नाल भर जूगा मूह, प्रभ पेखत जीवा ठंडी थीवा, तपती भट्ठी आ भट्ठी जे ए पांच अगां बल रही जे पता जे कि नहीं किनिया पांच अगां लगियां जे अंदर, ए बंदा तुरिया फिरदा सोहना लगता है ए अंदर ते भट्ठी बल रही वकारा दी, जाके ओदे दीदार करा ते ठंडी हो जा, चलती है चलीए खडूर साहब चलीए अख वाहेगुरु। हुण धी तुरन लगी ते धी तरले पावे बापू चिट्टे दाड़े वाला है मेरा पत्यौरा लगता है तू अगे अगे तुर मैं पिछे तुरूंगी, अख वाहेगुरु दुनिया वेखूगी कि सहुरे दे पिछे नौ तुरी जा रही। हुण बापू रो रो के अखां गिलियां कर करके दाड़ा भिज गया सी, नहीं धीए मालक अगे तुरदे ने नौकर पिछे तुरदे, तू मालक के तेरे कोल बाणी आ, तू शाह है मैं भखारी हाँ, पता लग रहा जी नहीं बोलो तू ते मैं अजे खाली झोली वाला, तू भरी झोली वाली तू अगे लग के तुर। ऐसा होया फिर ती अगे लग के तुरी नौ ते पत्यौरा पिछे लग के तुरिया, उत्थे जाके बेनती अज पूरी होगी, हर जीओ कृपा करो तुम प्यारे अज मिल गया सामने तखत ते बैठा, अख वाहेगुरु की मिल गया तखत ते बैठा सज्जन सच्चा मिल गया, ते ओनू जाके तरला पाया सतगुरु जी ते मिल गए हुण तुहाडे अगे तरला है भी हर नाम दियो अधारे, पता लग रहा सारी गल का हर नाम दियो, मैं इत्थे होर नहीं कुछ मंगना आया, मैं हम भीखक बन के आया तेरे दर दा भिखारी। हुण अगे तमीज दा मालक सी गुरु अंगद देव साहब, वह कवे तुसी मेरे कुड़म जे मेरे सज्जे पासे आण के बैठो नाल बैठो मेरे, ते बाबा जिहड़ा भिखारी बन के आया सी वह कहिंदा ना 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 मैं अज भिखारी नहीं, मैं ते तेरे दर दा मंगता बन के आया, मंगता जिधर सिखा तू भी मंगता बन के आएगा ना, जे तू मंगता नहीं बनता तेरी तोर दस दी तेरी भी तू मंगता नहीं, तेरे हाथ च पाया सोने दा कड़ा तेरी मुंदरी तेरी तोर तेरे हाथ च गोलक च पाउण नूं पैसे फड़े, ये दस दे भी तू मंगता बन के नहीं आया, जे तू भेटा ही देनी है तो सचमुच इतना भी फड़ी जा सकती, किसी नूं पता ना लगे भी तू केड़ा नोट पाया, ये मंगते दी निशानी मंगता बन के आया जी। वो कहिंदे चंगा फिर जे तू मंगता ही बन के आया, अख वाहेगुरु जे तू मेरे नाल नहीं बहना तू मंगता बन के आया तो मंगता की है, हो दयाल इतना बैठो इतना बैठो आनंद हो नाम दियो मंगत जन को, मंगते नू नाम दा धन बख्शो, ते अगों जड़ा एक बार जप ली है वाहेगुरु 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 विचार बंद करके केवल जपो ते कन्ना तो सुनो अपने ही बोल नू आपे सुनो, गुरु गुरु।
सतनाम श्री वाहे। देखो फिर मन टका आ गया होगा, हुण अगले वचन सुनो। जदों आख्या मैं भिखारी बन के आया, नाम चाहिए की हो तो की मंगया, हो दयाल बोले आ तुहानू सारे नू आउंदी बाणी, सिर्फ सुरत सलूट ते चढ़ी नहीं। पता लगा सुरत भी शब्द की चाल अगे अगे की बदलती जाती, शब्द अगों की इशारा इंडीकेट देता है आप नहीं समझते, पढ़ लिया शब्द वेखो। हुण शब्द इशारा यह कर रहा भी जदों उन्हें पूछया भी भिखारी बन के आया तो की मंगता है, फिर तो की आख्या, हो दयाल नाम दियो मंगत जन को, मंगत जन को मंगते सेवक नू, जनमने सेवक बोलो मंगत सेवक, तेरा मंगता सेवक आया। बाबे अमरदास ने कहा अगों जिहड़ा तख्त ते बैठी सी सरकार, जदों इन्हें कहा मैं मंगता वा आती नू कहना जरा तां सिर रखे, ओह जी चश्मे वाले आखो वाहेगुरु। जदों क्या मैं मंगता बन के आया तो तख्त ते बैठे ने कहा मैं नहीं मानता तू मंगता है, हाय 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 मैं नहीं बोलो पे तू भुब्बा निकल गई हैं, सतगुरु शब्द ते मैं बोले ने भी मैं ते तुसी मानते क्यों नहीं। गुरु अंगद देव साहब कहिंदे मंगते दे हाथ विच ठूठा हुंदा है, पांडा हुंदा है। आ चौंकां ते जिहड़े मंगदे आ ना तुहाडे कोलों हाथ नहीं करदे, उहनां दे कोल इक सिल्वर जिहा पता बोलो ना, इस तरह का मंगण वाला एक ठूठा जिहा हुंदा है, तेरे कोल ते है ही नहीं, तेरे कोल ते है नहीं, मैं कितना मंगां। पता लगा मैं कितना मन्ना भी तू मंगता है, तुहानूं भी पुछणा इहने तानू भी पुछना है, आखो वाहेगुरु। अज दो चार नौजवानों ने फड़ लए वो भांडे, इतों तुहाडे बच्चों ने राती बोल के गया सा ना भी 200 बार फिड़े मूँ उन्हें हाथों जिन्ना कभी जोड़े साफ नहीं किए, तो सची मुची अज तुहाडे बच्चे मैनू नहीं पता कौन ने, गुरु गोबिंद सिंह की अला दी दिसदी मैनू तो सुनिया तो मनिया। बोलो भला राती सुनिया ते सवेरे जोड़े साफ कर रहे सी, सवेरे इनू कहिंदे कथा सुनी, उन्हें कहा मैं नहीं मानता भी तू मंगता है, क्यों जी तेरे हाथ विच ते बजुर्ग अवस्था सी, गल्लां करदा करदा दौड़ पिया बाबा अमरदास दौड़ पिया, पिछों आवाज आई पुरखा किधर चले आए, महाराज तुसी कहिंदे हो मंगते दे हाथ च भांडा हुंदा, मैं भांडा लैके आउणा, जे तू भांडे विच ही दात पाउणी है तो मैं भांडा लैके आउणा, पिछों आवाज गई कादा लियाएंगा, आ सुनो गुरु किस की भांडा, ते बाबे ने कहा जेवड़ आप तेवड़ तेरी, जे तू महान आ ते तेरी दात भी ते महान होगी, मैं सोने दा भांडा लैके आउणा। बाबे अमरदास ने कहा इतों आ जाई रुक जा, जो चीज मंगी वो सोने के भांडे च नहीं पी, इतने तुहाडे कोल जिन्ने सोने के कड़े वाले होणगे नाम तो बहुत दूर होणगे। वेखो जिथे हो इन्हां गल्लां नूं जिथे हो, कि मैं सोने का दुश्मन नहीं पाई रखो, तुसीं ते हुण गुरु नूं भी सोने च बालिया है, आखो वाहेगुरु बालिया कि नहीं बोलो। इतना ही सोहना लगता सी गुरु सोने नाल सोना नहीं, एक बार अपनी चेन चेन च बालो ये गल, तुसी सोने छड़ के हीरे दी हीरियां दी मड़ी पालके च भी रखोगे तो वह भी फिक्की आ, गुरु बहुत सोना है। सोना वो लोग पाउंदे ने जिहड़े करूप हुंदे ने भी चलो मेरे वल ना को वेखूगा तो मेरे सोने वल वेख के तो मेरे वल वेखू नहीं, पता लग रहा जी करूप चेहरा किसी का होवे ध्यान दिओ जी, करूप चेहरा किसी का होवे तो की पा के रखदा हत्थ च सोना गल च चैन भी चलो मेरे करके नहीं तो मेरे सोने करके को मेरे वल तवज्जो तो दू टेंशन तो दू मेरे लिए, आखो वाहेगुरु।
गुरु दी सोने नाल तुलना नहीं करनी चाहिए। बड़े लोग मैनू कमेंट च गालां कढ़दे आ तेनू सोना क्यों बुरा लगता है, सोना मैनू तां बुरा लगता है, सोने विच बौना गुरु नू कोड़े कूड़े च बौना है, कूड़े च बौना है, कूड़ सोना बोलो भला। तो किसी विद्वान ने अर्थ किए ने कूड़ का मतलब कूड़े की ढेरी, कूड़ रूपा, कूड़ा ही सिर च पाया जिन्होंने सोने के कड़े पाए। मैं नहीं कहता ताड़ी अमीरी है तो पाई रखो, मगर गुरु नू सोने विच ना बाहो, गुरु नू सस्ती जी पालकी दे विच। गुरु अपने आप विच ही इन्ना सोहना है, रूड़ो गूड़ो गैर गंभीरो, गुरु बहुत सुंदर आ के हुसनल वजू है, नहीं यदा अर्थ हुसनल वजू वजूद, जेड़ा तेरा वजूद है वह बड़ा हुसन वाला है, जिन्होंने वेख्या ना वह बंद बंद कट्टे गए उन्हें अखा नहीं तेरे तो पुटियां। आखो वाहेगुरु, पकड़ रहे हो जी, बंद बंद कटवा ले मगर इन्ना सोहना से उन्हें अख नहीं उतो चुकी। खोपरियां लवा लिया बच्चों के टोटे टोटे करा के गलों च हार पवा लै, कहिंदी परवाह ही कोई नहीं, मैनू तो बच्चा दिसदा ही नहीं, मैनू तो सोहना दिसदा है, मैनू तो मेरा सज्जन पातशाह दिसदा है, बच्चे तो मैनू दिसदे ही नहीं, तां कटा ले सी तां हार पवा ले सी। उन्हें कहा नहीं सोने च नहीं हो पैना, पता लगे इतों तक, फिर उत्थे आईए सोने के भांडे च वह चीज केड़ी, नाम वाहिगुरु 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 वाहिगुरु। फिर बाबे ने आ दाड़ा अपना इना इना लम्मा हाथ च फड़ लिया, गुरु अंगद देव साहब नूं कहा फिर भांडा दस दो, पता लगा जे सोने च नहीं पैना पित्तल च नहीं पैना, कै कै सुनिया कै कै च नहीं पैना, मिट्टी के भांडे च नहीं पैना, आखिर तुसीं मंगिया ते भांडा है ना मेरे को, भी भांडा लिया ते तां दऊं। ते इत्थों आ जाई तख्तों सेवा दा भांडा हैगा ही जी, कदी सेवा की बजुर्ग ने आख्या ना मैं कदी इन्ना हथां नाल सेवा नहीं की। उन्हें कहा पावां कित्थे, जिहड़े हथां विच सेवा दा भांडा ही नहीं, मैं नाम दा तन सचमुची नाम अमोलक रतन है पूरे सतगुर पास मिलदा कि तरह सतगुर सेवे लग्या। तुसी नाम लै लिया है सारिया ने, जे तुहाडी सुरत अंदरों कहिंदी भी भांडे मांजने जरूरी नहीं, जोड़े साफ करने जरूरी नहीं, ते सज्जनों जे भांडा नहीं ते चीज बाहर डुल जांदी। कदी वेख्यो मूँह तो वाहिगुरु वाहिगुरु कहण वाले हो सुरत दे भांडे च नाम नहीं हैगा, नहीं पता लगा सुरत दे भांडे च नाम नहीं हैगा, जरा क हटोगे सुरत खाली दी खाली, फेर ये किसी का रूप वेखूगी, ये किसी के पैसे वेखूगी, खाली सी ना कोई चीज खिंच दी आ भी इत्थे पै जा, जेडे अंदरों भरे ने वो नहीं किसी वाल वेंदे, किसी की अमीरी नहीं वेंदे, आखो वाहेगुरु, किसी के सरूप वाल नहीं वेंदे, जेडी अंदरों सुरत नको नक भरी पई। उन्हें कहा जी दस दो किहड़ा भांडा लियावां, फिर मैनूं तो पता नहीं सी, कहिंदे सेवा दा भांडा, कहिंदा सेवा तो मैं कभी की नहीं। सुनो ध्यान नाल सेवा तुसी अपने वालों भी कहो भी अज गुरु ग्रंथ साहब महाराज जी तुहानू कह रहे गुरु अंगद देव साहब के रूप में भी कभी हर बंदा यह गल सुने भी गुरु सानू पुछ रहा कभी सेवा की जवाब दो जो कुछ है सचमुच ही सच दस्यो सच दस्यो। आखो वाहेगुरु गज के बोलो, ते रो के भुब मार के आख्या साहबा जे मैं अगे नहीं सेवा की हुण करा लो, तुसी नहीं कहना
कहो हाँ मर्द बन के भी जे मैं अगे यही सोचता रहा भी शायद सेवा तो बिना ही बन जनी गल हुण करा लो कोई नहीं चिट्टा दाड़ा है तो जिन्ने क मेरे सुवास ने उन्हां चिर मेरे को करा लो लैण तां आया लैके तो जाना मंगता बन के आया लैके तो जाऊं उन्हें कहा पुरखा आओ घड़ा चुक ला फिर सुनया है आओ गागर चुक ला सेवा च लग जा हुण इत्थे तुहाडे ते मेरे च इक होर फर्क पै गया ते गुरु विच तुसी ते मैं जे सानू कोई कवे सेवा करिया करते तुसी ते मैं एक क्वेश्चन करांगे चौंकड़ा मार लपत क्वेश्चन करांगे भी किन्ने दिन समझ नहीं आई भी सेवा किन्ने दिन करिए बाबे ने नहीं कहा सत बचन कह के सत बचन साधु उपदेश सत तेजन बोलिया करो ना सुगुनी साहब रोज पढ़ते हो ता ही तो आनंद आऊ वचन साधु का सत आ ते ओ पुरख भी सत ने जिन्हां दे हिरदे च प्रवेश कर गया चुक ली गागर एक दिन लंघ गया दो दिन लंघ गए सुन रहे हो सुस्ती नहीं बई एक दिन लंघ गया दो दिन लंघ गए तीन दिन रह गए एक महीना लंघ गया दो महीने लंघ गए एक साल लंघ गया पुछया ही नहीं मुड़ के भी किन्ने दिन कराने तुहानू ते हुण कहिंदे 11 दिन पाठ करो ए शब्द दा ते तुहाडे ते घर भर जाणगे नोटां ना गिनतियां मिनतियां करन वाले हो बाणी सदा ली पढ़नी ते एक शब्द नूं ए नहीं समझना ऐ शब्द नाल ज्ञानी गुरबचन सिंह खालसा पिंडरां वाले नूं किसे ने पुछया बाणी केड़ी पढ़िया करिए ते उह कहिंदे मिश्री दा पहाड़ आ जिथों मर्जी जीव ला लिओ मिठी आ नहीं पता लगा सारा गुरु ग्रंथ साहिब जी मिश्री दा जिथों रसना लाओगे उथों मिठी लगनी तुहानू ते मैनू ला दिता आ शब्द पढ़ो आ शब्द यूट्यूब कढ के वेखो यूट्यूब इको ही गल भरी अजकल कोई लिख रहा नवे पातशाह दे सलोक पढ़ोगे तुहाडे घर माया आजूगी नवे पातशाह ही बाणी दे विच कह रहा है यह सब कुछ कूड़ा जे माया नू की कह रहा सारी बाणी विच वराग दी बाणी आ ते सारी बाणी विच नवा पातशाह आवाजा दे रहा लोको ए कूड़ा जे लोको कूड़ा जे लोको कूड़ा जे उत्थे दे तक भी आ गए ने गर्भ करत है दे को बिनसे शर्मे मीत तुसी पैसे दे नहीं मंग रहे हो वो तो कहिंदा तेरी ते दे भी झूठी इह ते एक मिनट च बिनस जानी आखो वाहिगुरु बड़े प्यार विच आण के लग गया फिर 12 साल किन्ने लंघ उधरों बुजुर्ग अवस्था यह भी चेता होगा भी हुण ते जाण वाला वा कदी गुरु अंगद देव साहब नूं पुछ ही लां भी महाराज जे किन्ना कि चिर गागर ढवाउणी जे इहनूं सी सिदक गुरु ते भरोसा गुरु ते करदा रहा एक दिन ठेडा लग के डिग पिया सुनी आ कथा ठेडा लग के असीं कहांगे डिग पिया उहने गागर इत्थे रखी आ गया इत्थे तख्त ते बापू बैठा सी उहने कहा पुरखा बड़ी देर लाती हूं मैं इशनान कर लिया तेरे आने तो पहलों कितने रह गया सै सुन रहे हो टिके हो की पुछया कितने रह गया सै ते बापू ने कहा बापू मैं टह पिया सा नहीं पता लगा की टह पिया सा ते बाबे नू गुरु अंगद देव साहब नू खुशियां चढ़ गई भी कोई टवे ते सही टहिंदा ते नहीं ना कोई कि ढाऊंदा है बोलो कोई टहिंदा इत्थे आके जिस तरह का आया आकड़िया ही आया तो हों विच आया तो हों विच गया हों विच दिता हों विच लिया अख वाहिगुरू मैं टह पिया सा ते बाबे अमरदास ने अंगद देव साहब ने आख्या सची मुची टह पिया सा सची मुची जिदन कोई टहिंदा है पुराना मकान तो उहदी जगह ते उच्ची बोलो जे बोलोगे तो मैनूं पता होऊ तुसीं इत्थे हो नहीं तो शरीर इत्थे बैठा होगा तुसीं तां कितें बाहर ही घूमदे होगे ना आखो वाहिगुरू जिदन कोई पुराना मकान ढहिंदा तो उहदी जगह ते जे तू टह पिया सा तो टह पिया सा तो आ नवा कर दीए एक गल दस आ गागर च की हो आखो वाहिगुरू लियाया तो पानी सा भर के
लिया तो जो टह पिया खाली हो गई, खाली हो गई। तो बाबे ने लागे आख्या मैनू विखा हाँ खाली हुई कि नहीं। सचमुच तुहानू भी कहिंदा है भी तुसी न्यो के मत्था ते टेकिया है, सचमुच तुहानू मैनू सारिआं नू वेंदा जे भी सची मुची गागर खाली होई आ कि नहीं। असी तो ये गल्लां सोच के नहीं आउंदे गुरद्वारे, किस तरह सोच के आने भी आग इस तरह का मैटर भी कोई हैगा। उन्हें आख्या मैनू विखा हाँ खाली, तो वह दूरों इस तरह गागर करके बाबा अमरदास कहिंदा वेखो जी खाली, कहिंदे नहीं नहीं अजे नहीं होर लग गया थोड़ा जिहा वेखा खाली होई कि नहीं। गागर दो तीन बार कीती, उन्होंने हाथ नाल फड़ के गागर नूं ते बन्ने रखता ते क्या मेरे नेत्रां ते नेत्र पा मैं वेखा तेरी गागर खाली होई कि नहीं, अजे पता नहीं लगा तेरी गागर जल भरी आज काल जय है फूट। इनू गागर कहा जे ये गागर खाली हुई कि नहीं। अजीब कहानी से अज गुरु दे नाल पहले दिन चली आखो हे गुरु, अखां चखां पाईआं ते 12 साल दी सेवा ने जन्मा तो भरिया हंकार अंदरों कढ के खाली कर दिता सी। बापू वेख खाली ते गुरु अंगद देव साहब ने आख्या हां वेख लिया मैं 12 साल दी सेवा ने तेनू खाली करता है, हुण लिया गागर भर दां। वो गागर वल हथ करन लगे सी बांह फड़ के खिच के नाल बा लिया ते आप छाल मार के थले उतर गए। खाली नू भरन लगा जे, खाली नू भरन लगा है। निगाह पाई खाली नू जन्मा दे नू भरता ते भर के कहिंदे दस ना तेनू वो जलाई की कहिंदी सी, पता लगा तेनू महाराज वो कहिंदी सी नमाणा जिहा बंदा वा कुड़मां दे घर आण के सेवा करन रिहा गागर जी ढोई जांदा, इहनू विचारे नू कोई थां नहीं होणा रहण नू तां कुड़मां दे बूहे अगे बैठ। बाबे ने कहा आ पहली गल मैं तेनू करां, तू नथावां नहीं तू नथावियां दा थां है, तू नमाणा नहीं तू नमाणियां दा तू नताणियां दा थां है। इस तरह कहानी बननी आ हर जियो कृपा करो तुम प्यारे सतगुर दाता मेल मिलावो की दवे। वाहिगुरु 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 मर्द मर्द बन के तू नीच लैके जाओ गुरु। अज का शब्द सवैया मेरे पिता गुरदेव गुरु गोबिंद सिंह साहब की रचना है अख वाहेगुरु। यह सवैया का जो पाठ किया है मेदनी प्रकाश नाहन का राजा है, पता जो नाहन कित्थे हिमाचल प्रदेश की रियासत है एक नाहन जिसे सदे ते गुरु गोबिंद सिंह महाराज पौंडा साहब वल गए। जंग चलती सी फतेह चंद की ते मेदनी प्रकाश की, फतेह चंद के नाल सारे राजे सी मेदनी प्रकाश कल्ला रह गया। याद किया हरजू राख लियो पत मेरी ते मेरा साहब उहदी मदद लई पौंटा साहब आया। मेदनी प्रकाश नाम दा राजा घर बालिया सतगुरु नू पलंग दे उत्ते, चंगी तरह सुरत करके वेखो पलंग ते बालिया, 7.5 फुट उच्चा कद सी गुरु गोबिंद सिंह साहब आए 7.5 फुट, मोढ़े ते 24 घंटे चिट्टा बाज बैठा रहिंदा सी, आपे ही फड़ के नहीं सी पाउंदा। आखो वाहिगुरु तीरां दा पत्ता पिछे सोने नाल मढ़ी हुई हीरियां नाल कलगी, पलंग ते बैठा मेरा साहिबे आलम पातशाह, राणियां कोल बैठियां राजा कोल बैठा। राजे ने कुछ सवाल कीते ने जिन्हां विच आ नावां सवाल आ, पहलों कहा सी तुसी संत वेखे महात्मा वेखे जोगी वेखे
ਤੇ ਸਾਹਿਬ ਕਿਹਾ ਸੀ ਸਰਾਵਕ ਸੁੱਧ ਸਮੂਹ ਸਿਧਾਨ ਕੇ ਦੇਖ ਫਿਰੇ ਹੋ। ਇਹ ਸਾਰੇ ਹੀ ਵੇਖੇ ਮੈਂ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਘਰ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਵੇਖੇ ਨੇ। ਖੈਰ ਉਹ ਲੰਮਾ ਪੈ ਜਾਣਾ, ਅੱਜ ਨਾਵਾਂ ਬਚਣਿਆ ਜੇ ਤੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਨੂੰ ਉਹ ਪੁੱਛਦਾ ਹੈ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਕਦੀ ਤੀਰਥਾਂ 'ਤੇ ਨਹਾਤੇ ਹੋ? ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਲੱਗ ਕੀ ਪੁੰਨ ਦਾਨ ਕੀਤੇ ਨੇ। ਅਤੇ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਮਹਾਰਾਜ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਕਹਿੰਦੇ ਮੇਦਨੀ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਤੀਰਥਾਂ 'ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਅੱਖਾਂ ਮੀਟਣ ਨਾਲ ਕੀ ਹੋਣਾ ਹੈ? ਕਹਾਂ ਭਇਓ ਜੋ ਦਊ ਲੋਚਨ, ਲੋਚਨ ਬਣੇ। ਇੱਧਰ ਦੀ ਭਾਸ਼ਾ ਤੁਹਾਡੀ ਬੋਲਦੇ ਹੋ ਲੋਚਨ, ਲੋਚਨ ਕੀ ਹੋਇਆ ਜੇ ਦੋ ਅੱਖਾਂ ਮੀਟ ਕੇ ਬੰਦਾ ਬਹਿ ਗਿਆ? ਬੈਠ ਰਹੇ ਹੋ ਬਕ ਧਿਆਨ, ਬਕ ਬਣੇ ਬਗਲਾ, ਧਿਆਨ ਦਿਓ ਬਕ ਬਣੇ। ਅਤੇ ਬਗਲਾ ਕੀ ਕਰਦਾ ਹੈ? ਅੱਖਾਂ ਬੰਦ ਕਰਕੇ ਅਤੇ ਐਵੇਂ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਸੱਚੀ ਮੁੱਚੀ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬਗਲਾ ਅੱਖਾਂ ਮੀਟਦਾ ਹੈ, ਸਾਡੇ ਬਾਬੇ ਵੀ ਟੇਕਦੇ ਮੀਟਦੇ ਆ। ਬਾਪੂ ਅਜੇ ਕਹਿੰਦਾ ਦੋਏ ਦੋ ਲੋਚਨ ਪੇਖਾਂ ਹਾਂ ਹਰਬਿਨ, ਮੈਂ ਕਿਉਂ ਅੱਖਾਂ ਮੀਟਾਂ? ਮੈਂ ਦੋਵਾਂ ਅੱਖਾਂ ਨਾਲ ਰੱਬ ਨੂੰ ਕਿਉਂ ਨਾ ਵੇਖਾਂ? ਉਹ ਧੀ 'ਚ ਵੀ ਰੱਬ ਵੇਖਾਂ, ਵੀਰ 'ਚ ਵੀ ਰੱਬ ਵੇਖਾਂ, ਇੱਧਰ ਵੀ ਰੱਬ ਵੇਖਾਂ। ਹੈ ਹੀ ਜਦੋਂ ਸਾਰਾ ਰੱਬ ਜੋ ਦਿਸੇ ਸੋ ਤੇਰਾ ਰੂਪ ਲਿਖਿਆ ਹੈ ਜੀ, ਜੋ ਦਿਸੇ। ਜੇ ਤੇਰਾ ਹੀ ਰੂਪ ਆ ਤਾਂ ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਅੱਖਾਂ ਕਿਉਂ ਮੀਟਾਂ? ਰੱਬ ਤੋਂ ਅੱਖਾਂ ਮੀਟ ਲਾਂ। ਸਭ ਪਖੰਡਿਆ, ਉਸ ਪਖੰਡ ਨੂੰ ਤੋੜ ਦੇ। ਕੀ ਹੋਇਆ ਜੇ ਕੋਈ ਦੋ ਅੱਖਾਂ ਮੀਟ ਕੇ ਬਹਿ ਗਿਆ, ਬਗਲੇ ਵਾਂਗੂ ਸਮਾਧੀ ਲਾ ਕੇ ਬਹਿ ਗਿਆ? ਕਹਾਂ ਪਇਓ ਜਦੋਂ ਲੋਚਨ ਮੂੰਦ ਕੇ ਬੈਠ ਰਹੇ ਹੋ ਬਕ। ਅਤੇ ਦੂਸਰਾ ਜਿਹੜੀ ਉਹਨੇ ਗੱਲ ਵੀ ਨਾਤ, ਨਾਤ ਨਹੀਂ ਗਾ, ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਥੱਲੇ ਹਾਹਾ ਬੁਲਾਉਣਾ, ਨਾਤ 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 ਫਿਰੇ ਉਹ ਲੀਏ ਸਾਤ ਸਮੁੰਦਰਨ। ਗੰਗਾ ਜਮਨਾ ਦੀਆਂ ਚੁਬੀਆਂ ਨਹੀਂ, ਬਾਹਮਣ ਤੇ ਮਰ ਗਿਆ ਨਾ, ਗੰਗਾ ਚ ਨਹਾਉਂਦਾ ਜੀ, ਗੰਗਾ ਚ ਨਹਾਈਏ ਤੇ ਪਾਪ ਉੱਤਰ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਫਿਰ ਤੇ ਦੇਸ਼ ਦਾ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਵੀ ਨਹਾ ਕੇ ਆਇਆ। ਵੇਖੋ ਹੱਸਣ ਵਾਲੀ ਨਹੀਂ ਇਹਨੂੰ ਜਿੱਥੋ। ਲੌਜਿਕ ਇਹ ਆ ਵੀ ਜੇ ਟੁੱਬੀ ਲਾਇਆ ਪਾਪ ਲੱਥ ਦੇਣੇ, ਤੇ ਇਹ ਤੇ ਟੁੱਬੀ ਲਾ ਕੇ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲਦਾ ਤੇ ਫਿਰ ਤੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਸਿੱਖ ਈਸਾਈ ਇਹਨੂੰ ਇੱਕ ਨਜ਼ਰ 'ਚ ਦਿਸਣੇ ਸੀ, ਪਾਪ ਲੱਥ ਗਏ। ਇੱਥੋਂ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਵੀ ਇਹ ਮਿਥਿਹਾਸਕ ਗੱਲਾਂ ਨੇ। ਗੰਗਾ ਨਾਲ ਨਹਾਉਣ ਦਾ ਕਿਸੇ ਦੇ ਪਾਪ ਨਹੀਂ ਉੱਤਰਦੇ, ਕਿਸੇ ਦੀ ਬੁੱਧੀ ਪਵਿੱਤਰ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ। ਜਿਹੜੀ ਭਰੀ ਹੈ ਮਤ ਪਾਪਾਂ ਕੇ ਸੰਗ, ਉਹ ਤੇ ਕੇਵਲ ਐਸ ਸਾਬਣ ਨਾਲ ਧੁਕਦੀ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ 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 ਲਓ ਲਓ ਭਾਂਡੇ ਨੂੰ ਵਾਹਿਗੁਰੂ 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 ਆਪੋ ਸਤਨਾਮ ਸ੍ਰੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਨਾਥ ਫਿਰਿਓ ਲੀਏ, ਪਕੜ 'ਚ ਵੀ ਆਈ ਕਿ ਨਹੀਂ? ਮੈਂ ਪੁੱਛਾਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਤੁਹਾਡੇ 'ਚੋਂ ਵੀ ਤੂੰ ਦੱਸ ਵੀ ਮੈਂ ਕੀ ਕਿਹਾ। ਲਾਲ ਪੱਗ ਵਾਲਿਓ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸੋ, ਜੇ ਤੂੰ ਗੰਗਾ ਜਮਨਾ ਛੱਡ ਸੱਤਾਂ ਸਮੁੰਦਰਾਂ 'ਚ ਵੀ ਚੁੱਬੀਆਂ ਲਾਵੇਂ, ਤਾਂ ਵੀ ਤੇਰਾ ਲੋਕ ਵੀ ਗਵਾਚ ਗਿਆ। ਇੱਥੋਂ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਵੀ ਨਹਾਉਣ ਨਾਲ ਕਿਸੇ ਦੀ ਮੁਕਤੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ। ਜਲ ਕੇ ਮੱਜਣ ਜੇ ਗਤ ਹੋਵੇ, ਆਉਂਦੀ ਬਾਣੀ ਜਲ ਕੇ ਮੱਜਣ ਬਣੇ, ਇਸ਼ਨਾਨ ਕਰਨਾ। ਜੇ ਜਲ ਦੇ ਪਾਣੀ ਨਾਲ ਕਿਤੇ ਗਤੀ ਹੁੰਦੀ, ਤੇ ਨਿੱਤ ਨਿੱਤ ਮੇਂਢਕ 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 ਮੈਂਢਕ ਨਹੀਂ ਮੇਂਢਕ, ਪਾਣੀ ਦੇ ਵਿੱਚ 24 ਘੰਟੇ ਰਹਿਣ ਵਾਲਾ ਡੱਡੂ ਤੇ ਫਿਰ ਜਨਮਾਂ ਦੀ ਪੈਣ ਲੱਗ ਲੈਂਦਾ। ਉਹ ਤੇ ਰਹਿੰਦਾ ਹੀ ਉੱਥੇ ਆ, ਪਾਣੀ 'ਚੋਂ ਬਾਹਰ ਆਉਂਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਜਲ ਕੇ ਮੱਜਣ ਜੇ ਗਤ ਹੋਵੇ, ਨਿੱਤ ਨਿੱਤ ਮੇਂਢਕ ਜੈਸੇ ਮੇਂਢਕ ਤੈਸੇ ਉਹ ਨਾ, ਜਿਹੜਾ ਚੁਬੀਆਂ ਲਾਉਂਦਾ ਫਿਰਦਾ ਨਾ ਕਦੀ ਉੱਥੇ ਕਦੀ ਉੱਥੇ ਕਦੀ ਉੱਥੇ, ਫਿਰ ਫਿਰ ਜੂਨੀ ਆਵੇ, ਫਿਰ ਫਿਰ ਉਹ ਜੂਨੀ ਕੱਟੀ ਨਹੀਂ ਗਈ। ਅੱਜ ਮੇਰਾ ਕਲਗੀਆਂ ਵਾਲਾ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦੋ ਜਹਾਨ ਦਾ ਮਾਲਕ ਮੇਦਨੀ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨਹਾਉਣ ਨਾਲ ਵੀ ਨਹੀਂ, ਪਹਿਲੋਂ ਕੀ ਕਿਹਾ ਅੱਖਾਂ ਮੀਟਣ ਨਾਲ ਵੀ ਨਹੀਂ,
दूसरी लाइन विच नहाउण नाल भी नहीं बास की हो विख्यान से बैठ के सारा जीवन विषय वकारा विच बैठा रहा जीवन बतीत कर लिया ऐसे ही ऐस सुबैस बतायो इतना ही बह के विषय वकारा तो सुरत नूं बाहर नहीं कढ़िया सचमुच ही आपां ते सोचिया भी कदी नहीं मरन तक भी इहो जिहियां चीज़ां खाने आ भी ये वकार मेरे अंदरों मरन ना बाबे नानक नूं पुछिया महाराज जे किसी ने वकारा तो रहत होके बंदगी करनी है तो रोटी किस तरह की खावे आखो वाहेगुरु इतना दो मिनट रह गए दे दो मैनू आखिरी दवान अज का दिन ते साहब गुरु नानक पातशाह दीन दुनिया ने मालक ने कहा भी जिन्ना जरायत बंदगी जिन्ना मतलब जिन्ना ने बंदगी करनी तिना मास ना पास मैं नहीं तुहानू कहिंदा खाओ ना खाओ मेरा कोई मैं कंट्रोवर्शियल इस गल च पैंदा ही नहीं तुसी खाओ ना खाओ क्योंकि मर्यादा विच इहो जिहियां मोरियां रखियां ने जिहड़ियां लोकी चुकी फिरदे मैं कहिंदा ही नहीं मैं ते ओ वचन करदा जिहड़े काजी नाल गुरु नानक साहब ने कीती आखो वाहिगुरु जिन्ना जरायत बंदगी जन्म साखी च जिन्ना तिना मास ना पास फिर उन्होंने आख्या महाराज न्याय कर दो साडा मुसलमान सच्चा है कि हिंदू सच्चा है आख वाहिगुरु साडा यह भी झगड़ा बड़ा पिया भी एक झटका करते ने एक हलाल करते एक गां नू मारते ने एक सूर नू मारता है आख वाहिगुरु ते साहब गुरु नानक साहब उन्होंने मन में सी भी साढ़े विच बैठा मक्के मदीने तो साडा प्रभाव तो कबूलूगा ही ना नहीं पता लगा समझ लग गया खोपरी जागी भी जिहड़ा एडे वड्डे साडे धार्मिक स्थान ते बैठा साडा ते कह जूगा भी गाई खानी ते ठीक है ते सूर खाना पा पिया बाबा बबाक बोलिया बेपरवाह होके बोलिया एक ने मारता सूर नू एक ने मारती गां पीर जी दोवां तो होगी हत्या करूगा कौन न्या दोवें हथियारे ने नहीं पता लगा हथियारे ते समझ लग गई खोपरी च पै गई भी हत्या ते ना ही बदले ने किसी ने इतना इतना करके वढ़ लिया किसी ने इतना वढ़ लिया दोवां तो होगी हत्या पीर जी करूगा कौन न्या न्या ते वह करू जिहड़ा दोवां च नहीं आख वाहिगुरु फिर मापा बापा एक सानू दस्सिया जान लगा गल खाया की करिए ते बाबे ने उन्हां नूं कहा जिन्हां ने चौंकड़ा मारना ना सवेरे जवां दी रोटी खाए के ठंडी हुंदी जवां दी रोटी खाए के ठंडा पानी पियो जवां दी रोटी खाए के लून ना विच मला फिर ठंडा पानी पी के प्रभु दे गुण गा सिखा तेरे गुरु ने कोई कसर छड़ी नहीं जिथे तेनू इशारे नहीं किते आखो वाहिगुरु बास की हो ऐसे ही ऐस ते तिने गल्लां कटतियां मेदनी प्रकाश चरना ते डिग पिया राणियां चरना ते डिग पिया बापू भावे उम्र विच तू 19 साल दा है राजा कहिंदा मैं भी उम्र विच तुहाडे तो वड्डा है मेरियां राणियां भी तुहाडे तो वड्डियां ने उपदेश दे जा भी करिए की फिर जे नात्यां भी नहीं मिलदा आखो वाहिगुरु अखां मिटियां भी नहीं मिलदा इतना सारे कर्मां नाल रब नहीं मिलदा ते दसना कितना मिलदा है फिर बाबा बोलिया सच कहूं बोलो जिन प्रेम की प्रेम करने वाला ते कीड़ियां नूं भी आटा पाउंदा फिरदा है प्रेम करने वाला ते मच्छियां नूं भी जाके झील दे विच आटे पाउंदा फिरदा है मच्छी दा मच्छी दे दो तरह दे लोक जांदे एक शिकार करन एक आटा पाउण जिहदे अंदर प्रेम है वह आटा पाउंदा फिरदा है प्रेम है ना ये भी उहदी जीन है ये उहदे जी ने उन्हां नूं आटा पाउंदा फिरदा है आखो वाहिगुरु एक ओ गया जिने कुंडी ला के उन्हूं फड़ लिया ते चीर के खा गया ये दोवां दे विचों
ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਬਣਨਾ ਹੈ? ਪ੍ਰੇਮੀ ਬਣੋ, ਗੁਰੂ ਕੇ ਸਿੱਖੋ, ਪ੍ਰੇਮੀ ਬਣੋ। ਜਿਨ ਪ੍ਰੇਮ ਕੀਓ, ਗੁਰੂ ਨੇ ਥਾਂ ਥਾਂ ਗਵਾਹੀ ਭਰੀ ਆ ਵੀ ਰੱਬ ਪ੍ਰੇਮ ਕਰਨ ਨਾਲ ਮਿਲਦਾ ਹੈ। ਪਰਸੋਂ ਕਿਹਾ ਸੀ, ਇੱਧਰ ਵੇਖ ਕੇ ਤਾਂ ਚਲ ਗਏ ਮਗਰ ਹੀ ਉਹਦੇ, ਪਰਸੋਂ ਕਿਹਾ ਸੀ ਪ੍ਰੇਮ ਕੀਤਾ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ, ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਭੱਠੀ ਦੇ ਕੋਲ ਬੈਠਿਆਂ ਮੂੰਹ ਲਾਲ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ, ਤੁਸੀਂ ਪ੍ਰੇਮ ਦੀ ਭੱਠੀ ਕੋਲ ਬੈਠੋ, ਭਾਂਡਾ ਪਾਓ। ਰਾਤੀ ਪੜ੍ਹਿਆ ਸੀ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਚਿੱਤ ਪਾਓ, ਪ੍ਰੇਮ ਦੇ ਭਾਂਡੇ 'ਚ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਪੈਣਾ ਹੈ। ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਪ੍ਰੇਮ ਤੋਂ ਦੂਰ ਹੋ ਤਾਂ ਰੱਬ ਕਦੀ ਨਹੀਂ ਮਿਲ ਸਕਦਾ। ਤੁਸੀਂ ਹੁਣ ਸਿੱਖੋਗੇ ਵੀ ਸ਼ਾਇਦ ਪ੍ਰੇਮ ਪ੍ਰੇਮ ਕਿਆ ਪ੍ਰੇਮ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਨਹੀਂ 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 ਨਹੀਂ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਖੰਡ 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 ਕਰਦਿਆਂ ਮੂੰਹ ਨਹੀਂ ਨਾ ਮਿੱਠਾ ਹੁੰਦਾ, ਕੌੜਾ ਕੌੜਾ ਕਰਦਿਆਂ ਮੂੰਹ ਨਹੀਂ ਕੌੜਾ ਹੁੰਦਾ, ਖੰਡ ਮੂੰਹ 'ਚ ਪਾਈਏ ਤਾਂ ਮਿੱਠਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪ੍ਰੇਮ ਦੀ ਪਰਿਭਾਸ਼ਾ ਦਾ ਤਾਂ ਪਤਾ ਲੱਗੂਗਾ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਪ੍ਰੇਮ ਕਰੋਗੇ। ਤਾਂ ਸਿੱਖੀਏ ਪ੍ਰੇਮ ਕਰਨਾ। ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਕਹੋਗੇ ਤਾਂ ਅਗਲੇ ਸੋਈਏ ਦੀ ਰਾਤ ਨੂੰ ਵੀ ਕਥਾ ਕਰਾਂਗਾ, ਕਹਾਂ ਪਏ ਹੋਏ ਤਾਂ ਸੁਣ ਲਿਆ, ਕਾਹੂ ਲੈ ਪਾਹਨ ਪੂਜ ਤਰਿਓ ਸਿਰ ਕਾਹੂ ਲੈ ਲਿੰਗ। ਜੇ ਤੁਹਾਡੀ ਇੱਛਾ ਹੋਈ ਤਾਂ, ਇੱਛਾ ਹੈ ਉਸ ਸਵਈਏ ਦੀ ਵੀ ਕਥਾ। ਅਨੰਤ ਲੋਕ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਪੱਥਰ ਨੂੰ ਰੱਬ ਮੰਨਦੇ ਨੇ, ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਤੁਹਾਡੇ ਬੜੇ ਸ਼ੰਕੇ ਦੂਰ ਹੋਣਗੇ। ਬੇਅੰਤ ਸਿੱਖ ਨੇ ਜਿਹਨਾਂ ਨੇ ਹੱਥਾਂ 'ਚ ਪੱਥਰ ਦੀਆਂ ਮੁੰਦਰੀਆਂ ਪਾਈਆਂ, ਉਹ ਵੀ ਪੱਥਰ ਨੂੰ ਪੂਜਣ ਹੀ ਡਏ ਨੇ ਇੱਕ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ, ਭਰੋਸਾ ਕਰਕੇ ਬੈਠੇ ਨੇ ਨਾ ਵੀ ਜੋ ਕੰਮ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਕੋਲੋਂ ਨਹੀਂ ਮੇਰਾ ਹੋਇਆ, ਬੋਲੋ ਉਹ ਪੱਥਰ ਕਰ ਦੂ। ਅਤੇ ਜੇ ਪੱਥਰ ਕਰ ਦੂ ਭਾਵਨਾ ਬਣਾਈ ਤਾਂ ਸਮਝ ਲਓ ਪੱਥਰ ਦੀ ਪੂਜਾ ਹੋ ਰਹੀ। ਤੁਸੀਂ ਕਹੋਗੇ ਵੀ ਹਿੰਦੂ ਪੂਜਦਾ ਹੈ ਜੀ, ਸਿੱਖਾਂ ਤੇ ਯੂਟਿਊਬ 'ਤੇ ਕੱਢ ਕੇ ਸੁਣਿਓ ਦਾਸ ਦੀ, ਮੁੰਦਰੀਆਂ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਬਾਦਲ ਦੇ ਹੱਥ ਵਿੱਚ ਮੁੰਦਰੀ, ਕੈਪਟਨ ਦੇ ਹੱਥ ਵਿੱਚ ਮੁੰਦਰੀ, ਉਹਦੇ ਮੁੰਡੇ ਦੇ ਹੱਥ ਵਿੱਚ ਮੁੰਦਰੀ, ਉਹਦੇ ਹੱਥ ਵਿੱਚ ਮੌਲੀਆਂ। ਕਿਹੜਾ ਨੇਤਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਬਚਿਆ ਸਿੱਧੂ ਦੇ ਹੱਥ ਵਿੱਚ ਮੁੰਦਰੀਆਂ? ਇਹ ਤੁਹਾਡੇ ਆਈਡੀਅਲ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਵੱਲ ਤੁਸੀਂ ਵੇਂਹਦੇ ਹੋ। ਸਾਡਾ ਆਈਡੀਅਲ ਬਾਬਾ ਅਜੀਤ ਸਿੰਘ ਆ, ਜਿਹਦੇ ਹੱਥ ਵਿੱਚ ਸਰਬਲੋਹ ਦਾ ਅਤੇ ਗਲ ਵਿੱਚ ਸਰਬਲੋਹ ਦੀ ਕਿਰਪਾਨ ਆ, ਸਿਰ ਵਿੱਚ ਕੰਘਾ ਹੈ, ਮੂੰਹ ਵਿੱਚ ਦਾੜਾ ਹੈ, ਅੱਖ ਵਾਹਿਗੁਰੂ, ਮੂੰਹ ਦੇ ਉੱਤੇ ਦਾੜਾ ਸੁਸ਼ੋਭਿਤ ਆ। ਇਹ ਸਾਡੇ ਹੁਣ ਆਈਡੀਅਲ ਬਣੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਨੇਤਾ ਮੰਨਦੇ ਹਾਂ, ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਲਿਆ ਕੇ ਖਿਲਾਰ ਹੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਤੇ ਸਾਨੂੰ ਇੱਥੇ ਦਿੱਤਾ ਵੀ ਇਹਨੂੰ ਦਿੱਤੇ, ਇਹਨੂੰ ਹੈ ਅਤੇ ਸਾਰੇ ਮੁੰਦਰੀਆਂ ਵਾਲੇ। ਜੇ ਕਾਂਗਰਸ ਦਾ ਬਣਿਆ ਉਹਦੇ ਹੱਥ ਵਿੱਚ ਮੌਲੀ, ਉਹਦੇ ਹੱਥ ਵਿੱਚ ਪੱਥਰ ਦੀਆਂ ਮੁੰਦਰੀਆਂ। ਰਾਤ ਨੂੰ ਸੁਣ ਲਿਓ, ਕਾਹੂ ਲੈ ਪਾਹਨ ਪੂਜ ਧਰਿਓ ਸਿਰ, ਕਾਹੂ ਲੈ ਲਿੰਗ ਗਰੇ ਲਟਕਾਏ, ਕਾਹੂ ਲਖਿਓ ਹਰ ਅਵਾਚੀ ਦਸ਼ਾ ਮੈਂ, ਕਾਹੂ ਪਿਛਾਂ ਕੋ ਬੁਤਾਨ ਕੋ ਪੂਜਤ ਹੈ ਪਸ, ਕੋ ਮਿਰਤਾਨ ਕੋ ਪੂਜਨ ਤਾਇਓ। ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਕੀ ਆਖਤਾ, ਕੂਰ ਕਿਰਿਆ ਉਲਝਿਓ ਸਭ ਹੀ ਜਲ, ਸ੍ਰੀ ਭਗਵਾਨ ਰੱਬ ਦਾ ਭੇਤ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ। ਆਇਓ ਰਾਤ ਨੂੰ, ਅੱਜ ਬੜੀ ਰੌਣਕ ਬਣਾ ਲਈ ਹੈ ਤੁਸੀਂ, ਕੱਲ੍ਹ ਤਾਂ ਇਤਰਾਂ ਹੀ ਸੀ ਵੀ ਆਏ ਨਹੀਂ, ਸੰਗਤ ਨੇ ਆਈ। ਰਾਤ ਨੂੰ ਹੋਰ ਪ੍ਰੇਰ ਕੇ ਲਿਆਓ। ਸੱਚਮੁੱਚ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਕੋਲ ਇੱਕ ਮੁਸਲਮਾਨ, ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਦਿਓ, ਇੱਕ ਮੁਸਲਮਾਨ ਆਉਂਦਾ ਸੀ ਘੋੜੀ 'ਤੇ ਚੜ੍ਹ ਕੇ ਕਸੂਰ ਤੋਂ ਰੋਜ਼ ਹੀ ਸਰੋਵਰ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕਰਨ। ਅੱਖ ਵਾਹਿਗੁਰੂ, ਕਸੂਰ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਦੇ ਕੋਲ ਹੀ, ਬਹੁਤਾ ਦੂਰ ਨਹੀਂ, ਫਿਰੋਜ਼ਪੁਰ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ, ਅਤੇ ਰੋਜ਼ ਆਉਣਾ ਅਤੇ ਰੋਜ਼ ਰਾਤ ਨੂੰ ਮੁੜ ਜਾਣਾ। ਇੱਕ ਦਿਨ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦੀਨ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਮਾਲਕ ਤੁੱਠੇ ਵੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਸੇਵਾ ਕੀਤੀ, ਅੱਜ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਸਨਮਾਨ ਕਰਨਾ, ਜਿਹੜੇ ਜਿਹੜੇ ਸੇਵਾ ਕਰਦੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸਨਮਾਨ ਕਰਨਾ। ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਗਲ 'ਚ ਸਰੋਪੇ ਪਾਤੇ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਨੇ, ਅਤੇ ਉਹ ਨਹੀਂ ਆਇਆ, ਪਿੱਛੇ ਬੈਠਾ ਰਿਹਾ। ਅੱਖ ਵਾਹਿਗੁਰੂ, ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਕਹਿੰਦੇ ਮੀਆਂ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ, ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ ਸਰੋਪਾ ਲੈਣਾ। ਕਹਿੰਦੇ ਮਹਾਰਾਜ ਮੈਂ ਤਾਂ ਕੁਝ ਕੀਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਮੁਸਲਮਾਨ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਤਾਂ ਕੁਛ। ਮਹਾਰਾਜ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਕਹਿੰਦੇ ਤੂੰ ਟੋਕਰੀ ਨਹੀਂ ਸਿਰ 'ਤੇ ਰੱਖੀ ਹੋਣੀ, ਮਗਰ ਜਿਹੜੀ ਸੇਵਾ ਤੂੰ ਕੀਤੀ ਉਹ ਕਿਸੇ ਨੇ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ। ਕਿਹੜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਮੈਂ ਸੇਵਾ ਕੀਤੀ? ਤੂੰ ਪਿੰਡਾਂ ਪਿੰਡਾਂ ਵਿੱਚ ਕਹਿੰਦਾ ਆਉਂਦਾ ਸੈਂ ਘੋੜੀ 'ਤੇ ਚੜ੍ਹਿਆ, ਉਹ ਲੋਕੋ ਜਿਹਨੇ ਰੱਬ ਵੇਖਣਾ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਵੇਖ ਲਓ, ਉਹ ਲੋਕੋ ਜਿਹਨੇ ਆਪਣਾ ਭਲਾ ਕਰਨਾ ਚਾਹੋ ਸਰੋਵਰ ਦੀ ਟੋਕਰੀ ਢਾਓ, ਤੁਹਾਡੇ ਲੋਕ ਢੋ ਜਾ ਕੇ ਤੁਹਾਡੇ ਲੋਕ ਅਤੇ ਪ੍ਰਲੋਕ ਸਵਰ ਜਾਣ। ਬੋਲੇ ਸੋਨਿਹਾਲ।
मियां जी तुसी ये सेवा कीती, आओ लोकां नूं ते मैं सरोपे पाउणा, तुसी मेरे कलेजे ना लगो ते तुसी भी रात नूं करोगे सेवा। गलियां गलियां विच आवाजां मारदे फिरो, आओ गुरु की गल सुनीए, आओ गुरु की गल सुनीए, आओ गुरु की गल सुनीए। मेरा कलगियां वाला पातशाह तुहानूं ते मैनूं अपने बचन सुनावे रसना ते बह के, ते ओ बचन साडे कन्नां दे विच समा जाण। रात नूं दास ने जाना भी अमृतसर साहब सवेरे सवेरे कथा उत्ते अख वाहिगुरु, तुसीं कृपा करियो समय सिर आयो, आपां 8 बजे 8:15 भोग पा सकीए। वाहिगुरु जी का खालसा।